What's up, y'all? My name is Ray. If you're here for the first time, welcome. And to my returning viewers, I am humbled to welcome you back for another video. Today, my friends, we're starting a brand new series on the channel as we are watching Coda Factory, Season 1, Episode 1, titled Inventory, and I am really excited. I don't know much about the series, but it comes so highly recommended from y'all. Plus, it recently won a poll between patrons and channel members, so I can't help but feel optimistic. I bet this is going to be really cool. And guys, if you enjoy hanging out today, please leave a like on this video and drop a comment below. You'll make my day. And subscribe to the channel if you're not already. We're going for 25K. Also, I have a Patreon and YouTube memberships if you want to go above and beyond to support the channel and get access to full-length reactions and have your name in my videos, that kind of thing. And with all that said, I'm excited. I'm ready to go. So without further delay, let's watch Coda Factory, Season 1, Episode 1, Inventory. Maheshwari. That's gonna be tough. कोटा शिक्षा के क्षेत्र में देश विदेश में और प्रारंभ से ही सफलता के इस विजय पथ पर विजय पथक लेकर चल रहा है माहेश्वरी क्लासेस. Within a span of 30 years, Maheshwari Classes has embarked upon a mission. Okay, so a very well-respected tutoring facility. ऐसा नहीं कि हम लोग जागरूक नहीं थे सर. कोचिंग में एडमिशन भी हम लोगों ने अप्रैल में ही ले लिया था. लेकिन इटारसी में लोकल वैभव बड़ा ही कर्मठ छात्र है. लेकिन इटारसी में कोटा जैसे फैसिलिटीज कहाँ? Okay. गोल क्लासेस 400 बच्चे हो गए सर. हाँ सर, गोयल क्लासेस में ही था अपना वैभव. गोयल में था जी. फिर तो केमिस्ट्री काफी वीक होगी. अकेले कभी नहीं कर पाएगा. नहीं सर, लड़के में दम है. हाई स्कूल में 90% मार्क्स लाया था. मेरे ख्याल से कवर कर लेगा सर. नहीं हो पाएगा. डैम, पूरे भारत में 7 लाख से ज्यादा बच्चों के 10th में 90% से ऊपर नंबर आते हैं. और आईटी में सीट्स कितनी हैं? मात्र 5273. अगर सिर्फ 90% वाले बच्चे भी आईटी का एग्जाम दें तो भी 99% बच्चों का वाओ नहीं हो पाएगा. या जस्ट टू मेनी, इट्स जस्ट सो मेनी स्टूडेंट्स. देखिए, मैं आपसे कोई बड़े बड़े वादे नहीं करना चाहता, लेकिन वैभव की भलाई इसी में कि जब 12th के बैचेस अप्रैल में स्टार्ट हो वो तब ज्वाइन करें. जय श्री कृष्णा. वेल डैम, ऑलराइट. सो okay, so he's trying to get his son Vaibhav into Maheshwari classes, but he just got rejected, is what I'm seeing. Yeah. So what now? I was not expecting this much black and white. Like, is it gonna stay black and white? Like, I keep expecting it to switch to color. Interesting choice to keep it black and white like this. This is a nice little calming intro scene here. I like the music. Hey. Hey. All right. Really patient intro, isn't it? This is Kota, huh? Oh, I like that. Cool images, cool imagery. I like that a lot. All right, let's go. Kota Factory. चलो इसमें नहीं सही तो दूसरे में हो जाएगा. और अभी तो नंबर वन यही चल रहा है सर. तुम तलवंडी लो ना यार. ये आप कब से हो कोटा में? हम तो बेटा यहाँ तब से हैं जब कोटा फैक्ट्री नहीं शहर हुआ करता था. अरे एक जमाने में अग्रवाल साहब का एक छत्र राज हुआ करता था सर. दान भतेरे हैं आज और गॉडफादर एक ही है. इस जुरासिक पार्क की स्थापना उन्होंने ही की थी. आम शहंशाह नहीं है,
लेकिन रिश्ते में तो सबके बाप ही लगते हैं। कोटा का स्टीफन हॉकिंस कहते हैं उन्हें। हॉकिंग किंग ही तो है। अरे सर, उन्हीं की बदौलत आज शहर में हर दूसरे घर में पीजी और हर मोड़ पे मेस है। कहीं भी पत्थर फेंक के मारोगे तो स्टूडेंट को ही लगेगा। ए, मारना मत। ये शहर नहीं है सर, एक बहुत बड़ा हॉस्टल है। Yeah, it sounds like it. अरे सब पागल हैं यहाँ सर, हर तरफ बस यही बात होती रहती है कि कौन से इंस्टीट्यूट ने टॉपर से फीस ली, किस इंस्टीट्यूट ने उसे सही में शिक्षा दी, कौन सा टीचर किसने खरीदा, कौन सा फैकल्टी इंस्टीट्यूट छोड़ के अपना अलग इंस्टीट्यूट खोल रहा है और कौन उसके इंस्टीट्यूट से भाग रहा है। Okay, so it's just a giant city filled with these learning institutes. यहाँ आके किसी स्टूडेंट का सिलेक्शन हो ना हो, पर यहाँ आके भी जिसका नहीं हुआ उसका तो होना ही नहीं था। Don't you drive the car, man. Mind your business then. It's a lot of pressure to put on a kid at his age. This level of competitive learning environment for the parents too. हो जाएगा कवर पक्का। क्यों नहीं, 90% है बोर्ड्स में, मजाक थोड़ी है। दम है लड़के में। पर आईटी में वो कुछ 5,233 सीट है सर। आपको तो एक ही चाहिए ना। The salesman. ये दे रहे हैं तो जरूरी नहीं एडमिशन ले ही। अभी तो घर बैठ के तैयारी कर ली, फिर कोटा में रह के पढ़ लेता हूँ ना। पापा घर पे नहीं हो पाता। Wants to be in the academic environment. Big money. इन्हें enroll करा दो और material दे दो. Course or batch? IIT JEE A10. ये A10 पापा पीयूष तो बता रहा था कि lower batches पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। अरे कैसे नहीं देते? देते कि नहीं देते? देते हैं देते हैं। मैं खुद ही 7 में था। ये खुद ही 7 से था? लेकिन ये batch कोई permanent थोड़ी है। अभी 2 महीने में reshuffling test होंगे और तुम तो उसमें अच्छा करोगी। बस बैच चेंज। बस ओके A10 यूनिफॉर्म स्टॉक में नहीं है, परसों तक मिल जाएगा। ठीक है, ये मैं रख के आता हूँ। All right, man, we did it. We're in Coda. And this is like a boarding school, they stay there and everything. Cool shot. I like that. Hello? Aap Piyush? हाँ, कोटा का नंबर है मेरा, सेव कर ले। हाँ हाँ जी, नहीं महेश्वरी में नहीं, प्रॉडिजी। ओके, अरे पीजी वाली आंटी तो बहुत अच्छी है यार, बहुत ही अच्छी है। मुझसे कह रही थी मैं उनके बंटी जैसा हूँ। रियली स्लो पैन अक्रॉस दिस रूम। हाँ ठीक है, बताना अगर कल एक्स्ट्रा क्लासेस ना हो ना तो मिलते हैं यार। हेलो हेलो अंदर आऊं? मैं मीना, प्रोडिजी A5। आप नीचे आरो खुला छोड़ा है थे क्या? हाँ वो उसमें पानी नहीं आ रहा था तो शायद खुला छोड़ गया हूँ, सॉरी। यूज करने के बाद ना प्लग निकाल दिया करो वरना आंटी बड़ा नाराज होती हैं। ये आंटी बहुत स्ट्रिक्ट है क्या? नहीं, दिन में बहुत अच्छे से बात कर रही थी मुझसे। माता पिता के सामने तो सभी बोलते हैं, हिम्मत है तो पीठ पीछे अच्छा बोले, है कि नहीं? Yeah, sure. अच्छा मेरे पास एक चक्री पड़ी है, आप ले लेना। चक्री क्यों? अरे आपका रूममेट आएगा तो हर रात झगड़ेगा फोन चार्ज करने को, एक ही प्लग है ना। नहीं मैं अकेला ही रहूंगा यहाँ। अकेले?
काफी ज्यादा भाड़ा हो जाएगा यार। आपके पास इतना संसाधन है तो आप महेश्वरी क्यों नहीं गए? महेश्वरी में एडमिशन मिलना इतना आसान थोड़ी है। नहीं है, मेरा तो हुआ था महेश्वरी में। हाँ तो फिर? अरे यहाँ फीस भी बहुत कम है और हिंदी मीडियम में समझाते हैं, और जीतू भैया तो है ही हिंदी मीडियम। तुम जीतू भैया को नहीं जानते? किस रास्ते से आए तुम? हर जगह तो होर्डिंग्स लगी है उनकी। जीतू भैया टॉरन एकेडमी पे नंबर 3। अन एकेडमी? अरे इंडिया का सबसे बड़ा एजुकेशन ऐप है। ऐप? यार तुम ऐप भी नहीं जानते, फिर कैसे होगा तुम्हारा आईटी में? मोबाइल में ना छोटा छोटा ऐसे डब्बा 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 रहता है कुछ भेज। ओ ऐप। हाँ ऐप। जीतू भैया ने जेई के पूरे सिलेबस के लेसन डाल दिए। ओके सही बोलूँ ना तो जीतू भैया ने इलेक्शन में खड़े नहीं होते बस, वरना उनसे बढ़िया कोई कैंडिडेट ही नहीं था। तो तुम जीतू भैया के फैन हो? Yeah. फैन बनने लायक है वो आदमी। इंडिया के सारे अच्छे फिजिक्स टीचर अपनी प्रॉब्लम बुक रिव्यू के लिए उन्हें भेजते हैं। Alright, his name is Jeetu. उनकी सैलरी 10^7 से भी ज्यादा है। पर फिर भी हंसमुख। Hey, looking good. और चंचल। एक मिनट एक मिनट, आरओ से पानी निकला नहीं, तुमने पिया कैसे? I like this guy. Alright, Mina. इसमें ना तुम फल पानी सब्जी दही जो भी हो ना इसमें रख सकते हो। उन्होंने ना सार्वजनिक फ्रिज बना दिया इसको। ये उदय जी नहीं है? वो तो अधिकतर लक्ष्मी पीजी में ही रहते हैं, शिवांगी जी के पास। बड़ी अच्छी महिला है, मित्र उदय जी की है, लेकिन स्नेह मुझसे ज्यादा करती है। ओ मीना। अरे आप अंदर ही थी? महिला होगी तेरी माँ, लड़की कहते हैं। मैं शिवांगी हूँ उदय की गर्लफ्रेंड, लेकिन आंटी को कजन बता रखा है। फ्रिज सार्वजनिक है, मैं नहीं। स्मॉल टॉक करने की जरूरत नहीं है अंटिल फिजिक्स और केमिस्ट्री के डाउट पूछने हो, वो भी अगर मीना से ना हो पाए। डाउट सॉल्विंग एक्सपर्ट, और स्टैंडर्ड रेट आधे घंटे की 2 और 1 घंटे की 3 कचौरी। फिजिक्स और केमिस्ट्री सिर्फ? मैथ्स वीक होगी ना आपकी? मैथ्स ही तो स्ट्रॉन्गेस्ट थी, वीक तो हमारी बायो थी, पर पापा IITian है ना, तो मेडिकल कर रही हूं। फैमिली में वैरायटी तो होनी चाहिए। करेक्ट, सही सोचता है IITian। खंटा वैरायटी। पापा खुद IITian है तो IT की सच्चाई जानते हैं। अपनी इकलौती बेटी को टेस्टोस्टेरोन से लबालब प्यासे इंजीनियर्स में नहीं भेज सकते ना, उनसे मियोसिस नहीं देखी जाएगी। शिवांगी, शिवागी, शिवांगी। Sorry, I'll get their names right. It's trying. शिवांगी। अच्छा 7:30 में मैच शुरू हो जाती है, तो जल्दी जाके खा लेना, नहीं तो पालक पनीर में सिर्फ पालक ही मिलता है। साथ ही में चलते ना? ना ना, मेरा उपवास है, जल्दी सोना है ना, सुबह 6 बजे से क्लास है। क्लास? इतनी सुबह? Right? कौन सा बैच लिया तुमने? A10। और तुमने ले लिया A10? नहीं, वो दीपक सर बोले कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? A10 में क्या बुराई है यार? बुराई? सरवा जे एडवांस तो छोड़ो, मेंस की तैयारी ढंग से नहीं करा पाते, ना एक्स्ट्रा क्लासेस, ना डाउट सेशन, ना DPP। ये सब किसने बोला तुम्हें? फर्स्ट डे है, बी पॉजिटिव, और पढ़ना शुरू तो करो, बैच वैसे कोई फर्क नहीं पड़ता। सर फर्क नहीं पड़ता तो दे दीजिए। नो नो, नॉट पॉसिबल। प्रोडजी क्लासेस में हम किसी को स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं देते, फिर चाहे वो स्टूडेंट हो या फैकल्टी। पर सर A10। अरे जीतू सर। अरे कैसे सर आप? क्या हाल है? अरे बढ़िया सर, बढ़िया, बैठिए ना। जीतू जी कल ही आपको याद कर रहे थे। I'm so glad he's in this। दीदी ने ढोकला बनाया था। अरे इसलिए तो नहीं गया? बड़ा वाहियात ढोकला बनाती है यार तुम्हारी दीदी, कहने में भी ऑकवर्ड लगता है। ये फिजिक्स फैकल्टी का एंट्रेंस टेस्ट पेपर है जो बोला था। अरे क्या बात है सर, क्या बात है। तो सर अब पेमेंट भी करा दो मेरी। अच्छा वो हुई नहीं है क्या अभी तक? अरे सर वो मैं देखता हूँ, मैं करवाता हूँ सर। हाँ देख लो, इस फ्राइडे तक नहीं हुई तो सैटरडे को मैं कहीं फोन बंद करके कट लूंगा। अरे अब 58 देश है जहाँ वीजा ऑन अराइवल है, कहीं भी हो सकता हूँ, फिर ढूंढते रहना। अरे सर आप जाओगे तो मेरे को भी साथ ले चलना, मेरी वजह से आप गए तो जीजा जी तो वैसे भी मुझे नहीं जीने देंगे। अरे जीजा जी ऐसे थोड़ी छोड़ेंगे आपको, अभी तो प्रोडिजी इंटरनेशनल स्कूल, इंजीनियरिंग कॉलेज, यूनिवर्सिटी सब खोलना है उन्हें। अरे सर नमस्ते। बोलना सर जी। हाँ बोलो सर, आपसे कुछ बात करनी थी मुझे।
अरे तुम सर को क्यों परेशान कर रहे हो? अरे सर कुछ नहीं है। एक सेकंड दीपक। शूट योर शॉट। मैंने ना कल 11 के बैच में एडमिशन। अरे सर लेट एडमिशन है, आप कह रहे हैं बैच अपग्रेड कीजिए। नहीं सर ये पूरी बात नहीं बताने दे रहे। सुन वैभव पांडे। जी सर। देख भीख तो मांग मत, कुछ चाहिए तो मेहनत कर और छीन ले। अगले 2 महीने में टेस्ट है, एफर्ट मार, इंप्रूव करेगा। लेकिन सर बाकी सभी को तो एंट्रेंस एग्जाम से बैचेस मिले हैं, मेरा तो वो भी नहीं हुआ, ये भी सत्य है। सर मैं इससे तो बेटर बैच डिजर्व करता हूँ, बाद में क्यों, आप अभी ले लीजिए मेरा टेस्ट, मैं देने के लिए तैयार हूँ। पूछिए सवाल सर। फिफ्टी क्वेश्चन है। hey. कल तक का टाइम है, बना के ला। right. इसके बाद जो बैच मिला फाइनल। सर आप क्यों पढ़ रहे हैं इन चक्करों में, आपका टाइम भी वेस्ट। थैंक यू सर। सर अब इसको देखकर बाकी बच्चे भी बोलेंगे। सब नहीं बोलते ना सर, इसने बोला है तो देखते हैं। आप पेमेंट कराओ याद से। हाँ पेमेंट तो आपकी। Do not come for batch change requests. All right, man. That was a good interaction. You got it. We gotta ace this thing. I have a feeling it's gonna be tough. This is walking through them, basically. Like, I'm not even here. That was a cool shot, though. I like those overhead shots. यार ये तो समझ में ही नहीं आ रहा। अबे यार कचोरी तो खा ली तूने, अब कह रहा समझ में नहीं आ रहा। अब ये कैसा सवाल है कि बबल मेकर में फूंक मारेंगे तो बबल बनेगा, तो कितनी तेज फूंक मारे कि बबल स्टेबल रहे? यार ये सब तो नहीं सिखाया। That's a wild question. क्या करूँ यार एकदम फंस गया। जब तू मैकेनिक्स पढ़ा ही नहीं था तो हाँ क्यों किया पेपर के लिए? हीरो बनना था ना मुझे वहां। तो चल फिर। कहाँ? कचौरियाँ खाई है ना, तो सवाल तो बनाना ही है, चाहे मैं बनाऊँ या कोई और। आ जा। Okay, Mina, where are we going? यार मेरा खुद का बहुत बचा है और टाइम भी कम है। तू किसके लिए पढ़ रहा है? रिशफलिंग। उसमें तो 2 महीने है अभी। वही, इतना जल्दी ये सब कैसे होगा? That's a cool shot. I like the way they did that. हमें अब तक ये पूरा पढ़ाया ही नहीं है। हाँ इसके पहले का कुछ भी पूछ लो। किसी गम से न चिल्लम से तेरी रम से नहीं बना है यारों से मेरा जहां। First का B, second का A, third का C. भाई इतने जल्दी? भाई यार भाई please solution भी लिख दे यार please. This is too easy. Don't waste my time. Well, that was not helpful. Kira, this is too easy. Right? Alright. I love this song they're playing. Oh, wow. Searching for an expert, huh? Yeah, boy. Dikhana. Kaun sa question karna? ये थर्ड वाला करना है। मैंने 2 साल ये सब करने में बर्बाद कर दिया, अब ड्रॉप ईयर में सेम गलती नहीं करूंगा मैं। बस एक क्वेश्चन तो बोल रहे हैं, 10 मिनट लगेगा। अरे हर रोज 10-10 मिनट करके अगर मैंने दूसरों के 10 सवाल भी सॉल्व किए ना, तो इस पूरे साल में मेरा 1 महीना तो दूसरों के डाउट क्लियर करने में लग जाएगा। यार भाई मेरे लिए डू और डाई सिचुएशन है और प्लीज मुझे डू करना है। ओह माय गॉड। जाओ प्लीज। दैट प्रेशर मैन। इसका आंसर 8। भाई ऑप्शन तो सारे साइन थीटा और कॉस थीटा वाले। कोई ना दूसरा क्वेश्चन दिखाओ। हाँ कुछ देखा देखा सा तो लग रहा है, हो तो जाएगा। तो कर दे यार। यार भाई 2 दिन से लगातार मग रहा, आज बंदी से बात नहीं करी ना तो ब्रेकअप हो गया। अच्छा बाबू फिर क्या हुआ? तो कल आना, कल सॉल्व करते हैं। हाँ आ गया, √3/4 चेक कर। 3 ऑप्शन ग्राफ के फॉर्म में ही है। This guy sucks. None of the above. बस फिर वही होगा, देख रहे कर दिया ना सॉल्व। who's gonna help us man?
गर्लफ्रेंड ने धोखा दिया ना, होता है। नहीं, गर्लफ्रेंड तो थी नहीं। मम्मी पापा का डाइवोर्स होने वाला होगा, है ना? नहीं या तो तू गे वाओ ये मेरा पहला गे। क्या बोल रहे हो यार आप? अबे तो क्या वजह है? क्या वजह है कि तेरे जैसा नाजुक लाचार लड़का 20 साल तक अपना घर स्कूल सब छोड़ के कोटा आ गया? हाँ, जीनियस तो तू है नहीं, ऐसा दिख रहा है। डैम, अब मैकेनिक का कुछ बता सकते हो तो बताइए, वरना 2 मिनट सब शांत रहो। पूरे मैकेनिक्स का तो नहीं पता, पर ये थर्ड वाले का सी है। हाँ, ऐसे ही कुछ भी तुक्का मार देंगे। हैं, अबे तुक्का नहीं मार रहा हूँ, ये सवाल मैंने कहीं देखा है। हाँ, देखा देखा तो मुझे भी लग रहा है। यहाँ पे मैंने पीछे वाले ब्लॉक को अभी यही वाला क्या है वाले ब्लॉक की तरफ वी नॉट वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया है। आपको इसको सेंटर ऑफ मास फ्रेम से सॉल्व करना है। अगर आप इसको सेंटर ऑफ मास फ्रेम से सॉल्व, हां आएगा ग्राउंड फ्रेम ऑफ रेफरेंस ही ग्राउंड का पकड़ रहता है, जबकि पकड़ना सेंटर ऑफ मास का था। क्या अगर एक प्रॉब्लम रेजनिक हॉलिडे से है तो बाकी सब भी किसी ना किसी किताब से हो ही सकता है। You're lucky you got some good friends right away. चित्र मिलता जुलता है तभी सवाल पढ़ो, समय बचेगा। Yeah man, Mina's awesome. पढ़ना बाद में है, अभी बस छापो। एक ऑब्जेक्ट और किताबें ला। Yeah man, giving them all this help, that's awesome. They just dove in, they just met Vaibhav. कैसे दिन आ रहे हैं? स्नीक आउट मार के निकलना पड़ रहा है, वो भी पढ़ाई के लिए। Little covert op in the middle of the night. All right, we're on a quest. I like it. They gaming? Yeah, buddy. I like the way this is shot. There's a lot of cool Haitian shots. Are they going next door? Poor kid. Gosh, yeah, this is a full-blown quest. Vaibhav is so lucky he met these dudes. Like, he doesn't know anyone in town. He wouldn't know where to go. That's cool, man. Good bros. Good bros. Sneaking back in. Yeah, I like the way they're shooting this. Very cool. The frantic nature of cramming this hard for something. Gonna get it done on time? Alright, we're getting there. कर इतने में 8-10 से बेटर बैच तो मिल ही जाएगा। अरे ये तो छापे है, कुछ खुद भी तो कर लूं मैं। ओ भाई, जीतू भैया के सामने मत बोल दियो कि ये सब छापे हैं, 2-4 सवाल के पीछे पूरी रात की मेहनत बेकार करवा देगा। मैं भी सोने जाता हूँ, तुम और कब तक जगोगे? हो गया बस थोड़ी देर और।
चल भाई, गुड लक। हाँ भाई, थैंक यू। How'd we do? ये सब तूने बनाया? हाँ सर, पूरी रात लगा रहा सर। ये वाला कैसे किया? Oh damn it! सर इसमें frame of reference ground की जगह center of mass का पकड़ना था, फिर तो हो ही गया। ये? सर इसमें तो बबल में फूक मार के हवा बननी थी, फिर सरफेस टेंशन डबल ले ली होगी। यस, फिर इक्वेट कर दिया होगा। हाँ सर, मेथड सही है तेरा। थैंक यू सर, पर आंसर गलत है। ओह डैम इट, आई वाज वेटिंग फॉर द कैच। कोइंसिडेंटली सेम मिस्टेक शर्मा सर के सॉल्यूशन में भी है। ओह तुझे पता है कि बाकी 8 क्वेश्चंस क्यों नहीं हुए तुझसे? क्योंकि 8 मेरे बनाए हुए क्वेश्चंस हैं और बाकी सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन किसी ना किसी बुक में है, और वो तू करके आया है। डैम, अकेले तो तू एक रात में कर नहीं सकता। कौन था साथ में? कौन कौन था? नोप, फिर से पूछ रहा हूँ, तू नहीं बनाया? नहीं सर। कल तो बड़ा केजरीवाल बन रहा था। सर मुझे मौका दो, चांस दो, मैं करके दिखाऊंगा। क्या हुआ? हाँ सॉरी सर। और तुम जैसे जो चले आते ना कोटा, 9th में पोकेमोन, 10th में पबजी, 11th में कोटा, क्यों? शर्मा जी पूछेंगे तो बताएंगे कोटा में आईआईटी की नीट की तैयारी कर रहे हैं, कूल लगता है, फैशन है। Damn. ये जो अखबारों में इश्तिहार देख के, होर्डिंग्स देख के 100% सिलेक्शन गारंटीड, कोई गारंटी नहीं है। Damn, son. डांट नहीं रहा हूं, जगा रहा हूं, बैठ बैठ। कोटा आया ना तू? क्यों? पढ़ने के लिए सर। पर तो घर पे भी सकता था, कोटा ऐसा क्या करेगा? सोच सोच, टाइम लगेगा इसमें। सर कोटा माहौल देता है, सारे स्टूडेंट्स है तो। Yeah, the academic environment. 12 तो करनी थी ना सर, तो यहाँ से हो गई। नुकसान नहीं है सर कोई? है, नुकसान है, यही तो नहीं समझते लोग। बच्चे 2 साल में कोटा से निकल जाते हैं, कोटा सालों तक बच्चों से नहीं निकलता। माँ बाप, भाई बहन, रिश्तेदार, दोस्त यार, सब पीछे छूट जाते हैं और यहाँ पे तुम रह जाते हो अकेले। और बसता क्या है? IIT। और इस कच्ची उम्र में जब किसी चीज़ को इतने दिल से चाहते हो ना, फिर 2 ही चीज़ें होती हैं। अगर मिल गई तो सुकून है, चिल है, और नहीं मिला ना तो फिर मिलती है जेलेसी, चुभन, सेल्फ डाउट। G2 is laying it out. ये तेरा स्कूल नहीं है जहां तुझे किसी को इम्प्रेस करके अपने नंबर बढ़वाने हैं। भाई यहां तुझे और मुझे मिलके तेरा सिलेक्शन कराना है, और वो ऐसे थोड़ी होगा रट के कॉपी करके गलत दिखाते हैं फिल्मों में कि रट रट के किसी का हो रहा है सिलेक्शन। IIT में चतुर नहीं जाते हैं, सिर्फ रेंच हो जाते हैं। 3 इडियट्स देखिए ना। That's a deep cut. I like that. Wow. अब ये भी सत्य है कि तू एक रात में पूरा मैकेनिक स्टार्ट गया, तो फाइटर स्टूडेंट तो है तू, पर एक टीचर को सिर्फ उतना चाहिए होता है। You gonna hit him with some hope? All right. Last moment tak ladenge. IIT crack karenge. All right, man. DK. Awesome. Chal ja. Sir, re bache hue baki 8 kaise karu? Chala ja repeater batch mein. Yahi chal raha hai. A5, baby. Let's go. Oh, I'm gonna like this little montage. I can tell this is cool. Setting up the room.
Yeah, I like the way they're shooting this. It's kind of cool, man. All right. Yeah. All right, we got a long way to go, but that was a great start. Again with the overhead shot. Neat. Walking with the students now. Beautiful. Okay. Nice first episode. All right. I'm in. I like this kid Vaibhav. I like the setting. It's great to see Sachivji. G2. I'm gonna have to get used to calling him that. Let me move my mic here a little bit. Excuse me. I really enjoyed that. I thought that was a lot of fun. It's great, like I said, it's great to see Sachivji in a teacher role. He seems like he's going to be a big part of this show. He's really cool, really smart, and really, you know, a good motivator. Vaibhav, I can tell I'm going to end up really attaching to that character. He's a cool kid, smart, nice, and dedicated. And I think Mina, might be my favorite character out of that first episode. Vaibhav is so lucky that he met Mina and then Mr. Uday, who helped him through that crazy cram session and that long quest they went on through Coda to find the right answers to the questions. Just really, really good stuff. Really fun episode. It really set us, you know, into the environment, kind of explained what was going on. So, you know, it was a first episode. They've got to do a lot of introductions, but I think they did a really good job. It's a very patient show. You can tell, just with the shots they're showing and, you know, some of the music choices, it's a very patient, methodical at times show, which, you know, and obviously I'm just judging off of one 45-minute episode. So, it remains to be seen if that trend continues, but I liked it. It was very patient, very soothing. And it's got a lot of charm, which after ending Panchayat, I need my regular dose of charm. And it looks like Coda Factory might be providing that going forward. So I'm really excited to get into the next episode. I hope you guys will come back and join me for that. Thank you to my patrons. Thank you to my channel members who really do go above and beyond to support the channel. It means the world to me. You guys are awesome. Thank you to everyone who leaves a like and leaves a comment. That stuff really helps with the algorithm, and it does make my day. I read all the comments. It's really cool. Thank you all for being here. I hope I see y'all again soon. Peace out.